Hello students, hope you all are going good at home. So now we'll start with our book course and we are not going to start with the chapter 1. हम लोग first chapter नहीं करेंगे, second भी नहीं करेंगे और third भी नहीं करेंगे, but we are directly moving to our 14th chapter, that is symmetry. अब ये हम क्यों कर रहे हैं? This we are going through online classes, मतलब अभी ये videos के through हम लोग पढ़ रहे हैं. So what I am thinking is कि आपको जो पहले के जो chapters हैं, you won't be able to understand through these classes. So what I am doing is कि आपको जो समझ में आ सके, ऐसे ही chapters हम लोग यहाँ पे video में करेंगे, ठीक है? So symmetry chapter है, वो हमने third में किया है, fourth में किया है, fifth में भी किया है, and in the sixth also we'll get this chapter. Now, if you see the page, it's written over there, learning objectives. मतलब हम लोग ये chapter में पूरा क्या-क्या सीख लेंगे. That is, after going through this chapter, we will able to identify symmetrical objects and their lines of symmetry. पहली चीज़ हम क्या सीखेंगे? Identify symmetrical objects. मतलब हम लोग सीखेंगे कि कौन-कौन से symmetrical objects हैं, and then after the lines of symmetry. Identify the object or figure with one or more lines of symmetry. फिर हम लोग वो भी देखेंगे कि एक figure में कितनी lines of symmetry होती है, one या फिर more than one. And the third thing which we're gonna learn is learn about reflection and symmetry. Reflection और symmetry दोनों हम लोग सीखेंगे यहाँ पे. अब first of all the first question which comes into our mind is what is symmetry? Symmetry मतलब क्या? मान लो दिस इज़ अ पेज, फॉर एग्जांपल एक पेज है ये, ठीक है? बट यू कैन नॉट फोल्ड इट, हम लोग इसे फोल्ड नहीं कर सकते, फोल्ड नहीं कर सकते. बट यस, इफ़ यू ओपन दिस यू गेट टू पार्ट्स. यहाँ पे आपको टू पार्ट्स मिलेंगे. सो दिस इज़ व्हाट सिमेट्री इज़ कॉल्ड. मतलब दोनों साइड एक समान है, दोनों साइड एक समान है. सो दैट इज़ व्हाट सिमेट्री इज़ कॉल. सिमेट्री मतलब टू साइड्स आर इक्वल, ठीक है? दो साइड्स को इक्वल करके एक चीज़ कोई बनती है. नाउ सी द इंट्रोडक्शन ओवर हियर. इन अवर डेली लाइफ वी कम अक्रॉस मैनी ऑब्जेक्ट्स विच आर इवनली बैलेंस्ड एंड इन प्लीजिंग प्रोपोर्शन. सिंस दीज ऑब्जेक्ट्स वी सिंप्लीफाई सी दैट दे आर सिमेट्रिकल. लुक एट द पिक्चर गिवन बिलो. दीज पिक्चर्स आर ब्यूटिफुल बिकॉज ऑफ देयर सिमेट्री. See the first picture, it's of Taj Mahal. Cut the Taj Mahal into two equal parts. Split it. ठीक है? अब दो parts हो गए, दोनों equal parts हैं. Now these equal parts को अगर जोड़ दे, तो एक पूरा figure बन जाता है. And that is what symmetry is called. Symmetrical मतलब two sides are equal. अगर दोनों को जोड़ दो, तो एक बन जाता है. Got it? See the next figure, that is the temple, lotus temple. खोलो तो symmetry निकलेगी, pack कर दो तो एक figure बन जाएगा, ठीक है? Then there is चार मीनारा. चार मीनारा मतलब चारों side से आपको symmetry दिखेगी, चारों side से. Okay? Then there is one more figure which is in the same thing. It's written over here. I'm just zooming it up. The human body is also a symmetrical object. Human body में symmetrical object कौन कौन से है? मान लो ये face है, face को half cut कर दो, you will get two equal parts. यहाँ पे भी एक आई है, यहाँ पे भी एक आई है, यहाँ पे एक nose string है, यहाँ पे भी एक nose string है, right? Lips को भी एक बीच में से partition कर दो, chin को भी part कर दो, you will get perfect symmetry. Okay, ये human body का part है, तो ये हो सकता है. आप पूरा बॉडी ले लो, आप पूरे बॉडी को आप कट करो, यू विल गेट टू इक्वल पार्ट्स. नेक्स्ट, मैनी प्लांट्स एंड एनिमल्स एग्जिबिट सिमेट्री इन देयर शेप्स. बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं जिनके शेप्स में सिमेट्री होती है. मान लो एक लीफ ले लो, ठीक है, पत्ता, उसको अगर आप ऐसे कर दो फोल्ड, देन यू विल गेट सिमेट्री. ओके, various multi-story buildings, flyovers, that is overbridge, etc. are symmetrical in shapes. The arrangement of molecules in crystals exhibits
symmetric. The arrangement of molecules in crystals exhibit symmetry. ये molecules का chapter आपको science में शायद आया हो या नहीं आया हो, I don't know. बट उसमें भी जो मॉलिक्यूल्स ऑफ क्रिस्टल्स होते हैं ना, वो सिमेट्री में होते हैं. क्रिस्टल मान लो आपको पता होगा, आपने देखा होगा शायद, क्रिस्टल अ टाइप ऑफ स्टोन. मान लो एक स्टोन है, तो स्टोन को आप अगर पार्ट करो, यू विल गेट लाइन ऑफ सिमेट्री. ओके, नाउ विल मूव फॉरवर्ड विद वन लाइन ऑफ सिमेट्री. अब बहुत सारे ऐसे फिगर्स हैं जिसमें सिर्फ वन लाइन एक ही साइड से ब्रेक हो सकता है. मान लो अपना बॉडी अगर बीच में से ऐसे पार्ट कर दो, तो अपर बॉडी है वो अलग है, लोअर बॉडी है वो भी अलग है. ठीक है, अपर बॉडी में फेस, हैंड्स आते हैं, चेस्ट पार्ट, नेक पार्ट सब आता है, लोअर बॉडी में नहीं आता. तो इसकी लाइन ऑफ सिमेट्री हॉरिजॉन्टल नहीं हो सकती, सिर्फ वर्टिकल हो सकती है. सो इन बॉडी देयर इज ओनली वन लाइन ऑफ सिमेट्री, राइट. इन द सेम वे अगर ताजमहल भी देखो, तो ताजमहल में देयर इज नो horizontal symmetry, there is only vertical symmetry. Observe the given figures. The dotted line divides each figure into two parts. The parts of the figures on one side of the dotted line matches the parts on the other side. Now if you see these figures, सारे में vertical symmetries है. ठीक है, अगर आप देखो तो इसमें horizontal symmetry नहीं आ सकते, only vertical symmetries can come. सी दी हार्ट शेप, हार्ट को आप बीच में से कट करोगे तो वो सिमेट्री नहीं होगा, क्योंकि वो हम लोग फोल्ड नहीं कर सकते. ठीक है, बट अगर ये वर्टिकल करो तो हम लोग अच्छे से इसे फोल्ड कर सकते हो. नाउ इफ यू सी दिस बुक, यू सी दिस बुक, यू कैन गो विथ वर्टिकल सिमेट्री. यहाँ पे आप लोग हॉरिजॉन्टल सिमेट्री भी कर सकते हो. बुक का पेज है, मान लो इफ आई टेक दिस पेज, ओके, ये पेज को हम लोग फोल्ड कर देते हैं, फोल्ड, दिस इज वर्टिकल सिमेट्री. ओके, अब यही पेज को हम लोग यहाँ से भी फोल्ड कर सकते हैं लाइक दिस, सो दैट वुड बी हॉरिजॉन्टल सिमेट्री. ओके, सी दिस, इट्स अ सीडी, राइट. सीडी में आप जहाँ से भी कट करो, यू विल गेट इक्वल पार्ट्स. यहाँ से कट करो, यहाँ से कट करो, यहाँ से कट करो, या कहीं से भी कट करो, यू विल गेट इक्वल पार्ट. और इन दिस सी डी देर आर एन नंबर ऑफ सिमेट्री, आप कहीं से भी कट करो, यू गेट द इक्वल पार्ट. ओके, तो सर्कल में देर इज एन नंबर ऑफ सिमेट्री. नाउ नेक्स्ट थिंग इज द लाइन अबाउट विच द फिगर इज सिमेट्रिकल इज कॉल्ड द लाइन ऑफ सिमेट्री और द एक्सिस ऑफ सिमेट्री. सी द टिडबिट्स गिवन ओवर देयर. अ फिगर विच इज आइडेंटिकल ऑन बोथ द साइड्स ऑफ अ लाइन इज सेड टू बी सिमेट्रिकल अबाउट द लाइन. आइडेंटिकल मतलब एक समान हो, उसको हम लोग बोलते हैं सिमेट्रिकल अबाउट द लाइन. व्हेन अ सिमेट्रिकल ऑब्जेक्ट इज फोल्डेड अलोंग द लाइन ऑफ सिमेट्री द टू पार्ट सुप्रीम पोज दैट इज फॉल ऑन वन अनदर एक्जैक्टली. मतलब एक के ऊपर एक आ जाता है. ठीक है, सुप्रीम पोज का मतलब ये होता है. नाउ विल मूव फॉरवर्ड विद द examples. I am just zooming up. See the illustrative examples. Following letters of English alphabet are symmetrical about a line. Identify the lines of symmetry in each case. आपको नीचे solution भी दिया है और question भी दिया है. आपको दोनों में line of symmetry horizontal है कि vertical, वो आपको दिखानी है. अब A है तो A में vertical symmetry होगी because horizontal उसमें नहीं हो सकता. बी में हॉरिजॉन्टल होगा, वर्टिकल नहीं आ सकता. सी में हॉरिजॉन्टल होगा, वर्टिकल नहीं हो सकता. डी में सेम हॉरिजॉन्टल होगा, वर्टिकल यू कैन टेक इट. इन ई ऑल्सो यू विल हैव हॉरिजॉन्टल, नो वर्टिकल. इन एम यू हैव वर्टिकल, नो हॉरिजॉन्टल. देन आफ्टर इट इज टी वर्टिकल, यू वर्टिकल, वी वर्टिकल, डब्ल्यू वर्टिकल, एक्स वर्टिकल, वाई ऑल्सो वर्टिकल. इन दैट there is no horizontal symmetry. Now your homework is to write down the whole ABCD first. आपको पहले whole ABCD लिखनी है, फिर हर एक letter में आपको check करना है कि कौन कौन से letters में symmetry आती है.
कौन से लेटर में वर्टिकल आती है, कौन से लेटर में हॉरिजॉन्टल सिमेट्री आती है, एंड देन आफ्टर यू ऑल्सो हैव टू लुक एट दैट वेदर द सिमेट्री इज देयर और नॉट। कोई कोई लेटर्स ऐसे होंगे जिसमें सिमेट्री नहीं होगी, तो वहाँ पे आपको एक क्रॉस मार्क करना है। दिस इज योर फर्स्ट होमवर्क फॉर द डे एंड यू हैव टू शो मी दिस होमवर्क ऑन व्हाट्सएप और ऑन गूगल क्लासरूम। यू कैन डू इट इन योर कमेंट सेक्शन। ओके, होमवर्क तो आपको व्हाट्सएप पे ही भेजना पड़ेगा बेसिकली। एंड सेकेंडली, अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो कभी भी, ठीक है। एक और चीज़ आपको बता दूँ, जो भी आप होमवर्क करो, होमवर्क का एक ही परफेक्ट पिक्चर लो, तीन चार पिक्चर्स मत लो। तीन चार पिक्चर्स लेते हो फिर बेटा हमें भी बार बार वो सारे पिक्चर्स देखने पड़ते हैं एंड वी आर नॉट एबल टू कोप अप दैट कौन सा सही है कौन सा गलत है। सो आपने जो भी होमवर्क किया उसका सिर्फ एक परफेक्ट पिक्चर लेके व्हाट्सएप